Good morning to all of you. Bhargesh, be good careful. Morning. You have to remain present. You have to answer. No, I am connected. I am watching your voice. You are talking to the other phone. But my phone didn't come. I am talking to you now. I had to talk to you yesterday. I am connected. It happened. ओके तो एक बार फिर से मैं आपके सामने क्या बोली ओके सो ये चैप्टर जो सेकंड पार्ट ऑफ द चैप्टर जिसमें हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिस्कस किया हमने क्या क्या किया एक बार वीकली रिवाइज कर देता हूँ सो दैट सभी को समझ में आ जाएगा. ऋषभ शेट्टी वीडियो तुम्हारा मैं बार बार बोलूंगा नहीं अगली बार निकाल दूंगा तुमको. वीडियो चालू करो. I do not like this to remind. Okay. सबसे पहले मैंने आपको बताया what is the rigid body. After rigid body, I told you what do you mean by axis of rotation. After that, we have defined moment of inertia. After that, radius of gyration. After that, on what factors am I depend? Then physical significance of moment of inertia. Physical significance of radius of gyration. Then we have seen kinetic energy of rotation. What is the formula for kinetic energy of rotation, Alok Gupta? Alok Gupta? Haan, sir. What is the formula for kinetic energy of rotation? Conan Qureshi? Yes, sir. बोल सर मैं टेबल रख रही हूँ अभी दो मिनट. क्या दो मिनट? What table? I don't like this. मुर्तजा. I wasn't today. अभी दो तीन स्टूडेंट मेरे को हमेशा आंसर देते हैं. बाकी कोई आंसर देता नहीं है. I know you will answer. Wait, Hussain Dargi na? Yes, sir. Boy, kinetic energy of rotation. Kinetic energy is equal to half into I omega square. That's right. Very good. Bahut acha. And then we have seen angular momentum formula. Angular momentum will be told to me by Aska. Aska, boy, angular momentum ka formula. L is equals to I into omega. Yeah, very good. Bahut achha answer. Bahut achha answer. And let me ask Roshni, what is the unit of angular momentum? Roshni? So kg per meter square. That's very bad answer. Very bad answer. Okay, I would like to ask Om Mistry, what is the unit of angular momentum? Kg into meter square per second. Very good, Om. Very good. Now, we will go to the third derivation. And Vipul ka full form yaad rakhna hai. Viki ka full form yaad rakhna hai. Alright. Agla derivation hai. To prove torque equal to I alpha. ये हमें दुनिया को प्रूव करके दिखाना है और इसका मेन वर्ड याद रखने का है आफत ये हमें याद रखना है. All right. यहाँ पे ना अब की बार यूनिफॉर्म एंगुलर एक्सेलरेशन होगा अल्फा. अच्छा किसी को कोई है क्लास के अंदर भाई का लाल जिसको ए और अल्फा का फॉर्मूला याद हो. ए और अल्फा का फॉर्मूला ए इक्वल टू उष्णा नहीं ए इक्वल टू अल्फा
alpha into omega. That's wrong answer. That's wrong answer. So alpha into radius. That is right. A equal to r alpha. जैसे v equal to r omega होता है ना, वैसे ही a equal to r alpha. Force का formula a के साथ क्या है? Force equal to what into m? M. Force equal to ma. And then torque by definition is what into what? Moment of force or torque. मैंने 11 standard में किया था. Moment of force or torque. Anyone who can say torque equal to torque का formula force के साथ क्या है? Torque causes rotation, you know that. So torque is force into what? मैंने बताया था moment arm. Sir, distance. Distance, that is right. Torque equal to fr. Distance from the axis of rotation. ये आफत का main मुद्दा है. ये आफत, आफत. ये हमको use करना है. तो अभी consider particle of mass m1. What is linear acceleration a1 of the particle? It is r1 into f. तो अल्फा के साथ 1-2 नहीं आएगा, ओमेगा के साथ 1-2 नहीं आएगा. नंबर 2 बी, व्हाट इज f1 इक्वल टू? क्या लिखूं? एनीबॉडी नाउ अ ट्रेंड तैयार कर दिया मैंने. f1 इक्वल टू ये यहां पे हिंट दे रहा हूं. f1 इक्वल टू m1 है वो. लवली आंसर, बहुत अच्छा आंसर, वेरी गुड आंसर बाय मुर्तजा. और a1 के बदले r1 अल्फा. एंड टॉर्क 1 में क्या लिखूं? एनीबॉडी? टॉर्क 1 में क्या लिखूं? तो f1 into small r. That's right. f1 into r1. और f1 के बदले इफ आई सब्स्टिट्यूट दिस, तो इट विल बिकम m1 r1 स्क्वायर अल्फा. जैसे ही m1 r1 स्क्वायर आए, ये भी लगी फॉर m2. tau2 will be what? m2 r2 स्क्वायर अल्फा. And so on. ये tau कर दिया मैंने, ऐसा सिंबल बना tau. Therefore, what is the total torque? Total torque tau. Tau 1 plus tau 2 plus tau 3 plus later up to tau n. m1 r1 square alpha plus m2 r2 square alpha plus mn rn square alpha. Alpha common. So torque equal to I into alpha. ये रहा फॉर्मूला आपके सामने. टॉर्क इक्वल टू आई अल्फा बार. अगर उसमें लिखना है, किसमें? वेक्टर फॉर्म में लिखना है, तो टाउ बार इक्वल टू आई अल्फा बार. एंड व्हाट विल बी यूनिट? एनीबॉडी कैन टेल मी टॉर्क का यूनिट क्या होगा? रिमेंबर आई गिव हिंट, टॉर्क इज एफ आर. इससे यूनिट पकड़ो. FR, यूनिट बताओ टॉर्क का. ऐसा यूनिट एंड CGS यूनिट. भार्गेश तुम बोलो. भार्गेश. यस सर. व्हाट इज यूनिट? टॉर्क का यूनिट न्यूटन मीटर. दैट्स राइट. बहुत अच्छा आंसर, बहुत अच्छा आंसर. और जीतू तुम बताओ CGS यूनिट. जीतू सर. क्या बोलो? सर डाइन सेंटीमीटर. लवली आंसर, बहुत अच्छा आंसर जीतू. आई एम प्राउड ऑफ यू. प्यारा आंसर है ये. तो ये आपको भूलना नहीं है. एक बार फिर से आपके सामने मेरे क्वेश्चन का आंसर चलता रहेगा. मुझे आंसर चाहिए. रोशनी एंटर्ड इन टू द वेटिंग रूम. मैं लेट कमर को लूं क्या? लेट आते हैं. आई डोंट अंडरस्टैंड क्या प्रॉब्लम है इन लोग का. देखिए मैंने लॉक भी नहीं की मीटिंग, फिर क्यों वेटिंग रूम में गई है सिक्योरिटी? अब मैं लॉक कर देता हूं. मेरे को लॉक करने का याद दिलाओ तुम लोग सब लोग मिलके. ओ बच्चे लोग, विधि भट्ट. विधि. यस सर. और ये मैं तुमको ड्यूटी दे रहा हूँ, हर रोज 5 मिनट के बाद बोलो सर लॉक कर दो मीटिंग. और रिकॉर्डिंग नहीं हो तो मेरे को याद दिलाने का, सर रिकॉर्डिंग चालू करो. ओके सर. ऑलराइट विधि. यस सर. ओके देखो एक बार फिर से, अभी आप टॉर्क इक्वल टू आई अल्फा में
डिराइव करके किसको दिखाना है, किसको दिखाना है, दुनिया को दिखाना है हमको. ऑलराइट, देखो कंसीडर रिजिड बॉडी रोटेटिंग विद यूनिफॉर्म एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू पॉइंट एंड परपेंडिकुलर टू प्लेन ऑफ द पेपर फॉर यू. लेट बॉडी कंसिस्ट ऑफ एन पार्टिकल, वो सब नॉर्मल लिखने का. कंसिडर पार्टिकल ऑफ मास m1. What is A1 equal to? R1 by a formula. What is force acting on the particle F1 equal to? M1 A1. Ma or a formula. A1 ko yahan se upar rakhne ka. M1 R1 alpha. Torque 1 equal to F1 R1. F1 ke badle M1 R1 alpha into R1. M1 R1 square alpha. Jaise MR square wali term aa jaye, consider for M2. What is torque 2? M2 R2 square alpha. And so on. Now, therefore, total torque equal to tau 1 plus tau 2 plus tau 3 like that up to tau n. Tau 1 ke badle m1 r1 square alpha, tau 2 ke badle m2 r2 square alpha, tau n ke badle mn rn square alpha, alpha common. Yes sir, is nothing but I by definition. Therefore tau equal to I alpha in vector form, tau bar equal to I into alpha bar. What is the unit? SI unit, Newton meter, CDS unit, Dian centimeter. There you are, Ricky, Ripul, Vicky, Ripul and Afat. ये तीनों आपको लर्न करना है, तीनों का डिटेल समझना है, एंड देन यू विल फाइंड इट वेरी इजी. एवरीबॉडी विल मेक द नोट्स अपने हाथ से. विपुल ऐसा हिंदी में लिखने का, विपुल वी मींस ये, पी मींस ये, यू नो, तो फिर मजा आएगा पढ़ाई करने में आपको. पता नहीं, मैं तो इंजॉय करता था एज ए स्टूडेंट स्टडीज को. तुम लोग भी वो करोगे ना तो ही आपके रिजल्ट आएंगे, देन ओनली एवरीथिंग विल बी पॉजिटिव इन योर केस. यू शुड एंजॉय व्हाट यू डू. ओके, ये हो गई बात खत्म. अब मैं अगले एक क्वेश्चन की ओर चलता हूँ. बट बिफोर दैट यू नो, मैं ऐसा करता हूँ, टेबल में से टेबल मैंने भेजा है आपको, एक मैंने टेबल भेजा है आपके पास, मैं है ना उस टेबल में से कुछ क्वेश्चन पूछने वाला हूं. टेबल सब लोग अपने सामने करो. उसके डेरिवेशन ओल्ड सिलेबस में हुआ करते थे, अब नहीं है. टेबल में मैंने बताता हूं कौन सा टेबल है आपके सामने. ऐसा एक टेबल भेजा है आपको, मिला है सबको ये टेबल. उस टेबल के फॉर्मूले हमें लर्न बाय हार्ट करने हैं, फॉर्मूले हमको लर्न. और मैं चाहता हूं कि आप लोग क्या करो मालूम है, आप लोग एक्चुअली उसको अपने नोट्स में ड्रॉ करना. मैं आपको है ना, मेरे इसमें कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, मैं तीन तीन करके ब्रेक में याद करूंगा. तीन लूंगा, तीनों को याद करूंगा, फिर अगले तीन लूंगा, फिर अगले तीन लूंगा, थोड़ा थोड़ा पढ़ाई कराते कराते, फिर सबको पूछता रहूंगा. तो बोलूंगा बता इसका आंसर, बता उसका आंसर. सबसे पहले एक थिन रॉड है, सपोज एक पतली सी डंडी, ऑलराइट, ऑफ लेंथ एन, एंड सपोज इट इज रोटेटिंग अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू इट्स सेंटर एंड परपेंडिकुलर टू इट्स लेंथ, ऐसा रोटेट कर रही है. आई सी बोलो या आई उससे सेंटर बोल देता हूँ. चलो अब उठे रिसेट पासिंग थ्रू इट सेंटर एंड परपेंडिकुलर टू इट्स लेंथ, मतलब लाइक दिस, क्यों ऐसे ऐसे रोटेट कर रही है. तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई इज गिवन बाय मास ऑफ द रॉड इनटू लेंथ का स्क्वायर अपॉन 12 ml square by 12. लेकिन एक्सिस ध्यान रखना, एक्सिस पूछूंगा बोल विच एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो आपको बोलना है पासिंग थ्रू इट्स सेंटर एंड परपेंडिकुलर टू इट्स लेंथ. लेट मी आस्क, आई वुड लाइक टू आस्क मार्ज, मार्ज शेख. यस सर. व्हाट इज mi ऑफ अ रॉड सर? पासिंग थ्रू द सेंटर एंड परपेंडिकुलर टू द लेंथ. व्हाट इज द आंसर सर? ml square upon 12. Very good answer. बहुत अच्छा answer. अब है ना, all of you know, I equal to mk square. मैं खाली मुझे k square चाहिए तो m को हटा दूंगा, तो इधर आएगा l square by 12. I equal to mk square ना, तो ml square by 12 equal to mk square. तो k square का answer क्या आएगा? l square by 12. ये add करना अपने notes में. अपने नोट्स में ये ऐड करना. ये नंबर वन, नंबर वन
देन वील डू नंबर टू एंड नंबर थ्री, फिर हम लोग ऐसे तीन, फिर चार पांच छह करेंगे, फिर सात आठ नौ करेंगे. नंबर टू इज यू नो थिन रिंग, चूड़ी, चूड़ी पहनते हैं हम लोग, सपोज ऐसे पतली सी चूड़ी है, एकदम पतली चूड़ी, ऑलराइट. और ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, परपेंडिकुलर टू इट्स प्लेन एंड पासिंग थ्रू इट्स सेंटर. तो इसका आंसर है इफ एम इज द मास ऑफ द चूड़ी रिंग, R is the radius, तो इसका आंसर है यमा स्क्वायर, एम आर स्क्वायर, रिंग रिंग है, इसका नाम है रिंग, और इसका आंसर है एम आर स्क्वायर. के स्क्वायर के बदले क्या लिखूं, एनीवन? के स्क्वायर के बदले क्या लिखूं, एनीवन ऑफ यू? आर स्क्वायर. दैट्स लवली आंसर बार्केश. और नंबर थ्री, हॉलो सिलेंडर, हॉलो सिलेंडर, यू नो रिंग, मतलब उसकी लेंथ आ गई, ये रिंग है, समझ लो नीचे, ऐसी रिंग है और लेकिन हॉलो सिलेंडर है, उसका लेंथ एल है सब, बट आवर एक्सिस ऑफ रोटेशन इज सीन थ्रू इट्स सेंटर अलोंग द लेंथ. तो इसका आंसर भी एम आर स्क्वायर, आर स्क्वायर, ये तीन याद करते हैं. चलो मैं चार पांच भी कर देता हूँ, डिस्क का भी कर देता हूँ. डिस्क, एनीबॉडी कैन टेल मी डिस्क और सॉलिड में रिंग में फर्क क्या है? डिस्क और यह है सॉलिड सिलेंडर, ये सॉलिड सिलेंडर. अच्छा डिस्क और रिंग का फर्क कोई बता सकता है? किससे किस के लिए? हाँ, थिकनेस होती है, आवाज समझ नहीं आई, वापस बोलो. थिकनेस सॉरी आउटर Sir, the sir in the disc, the difference between the outer radius and the inner radius is greater than as compared to the ring. No. Disc kya hai? Something which is solid, jaise apni computer ki CD hoti hai. To CD pura aise full rehti hai na, full material rehta hai. Aur chudi mein material sirf idhar rehta hai end mein. To isko bolenge ring, aur isko bolenge disc. Jaise चाय के ऊपर हम लोग चाय के कप के ऊपर नहीं रखते उसको कवर करने के लिए, तो दैट इज डिस्क. लेकिन हाथ में जो पहनते हैं वो दैट इज रिंग. दिस इज सॉलिड एंड दिस इज हॉलो. ओके, तो डिस्क का फॉर्मूला है एम आर स्क्वायर बाई टू आर स्क्वायर बाई टू, एम आर स्क्वायर आर स्क्वायर, मतलब ये दोनों का एक ही फॉर्मूला, नो नीड टू लर्न टू थिंग्स, ये दोनों का एक ही फॉर्मूला, नो नीड टू लर्न टू थिंग्स. ये देख लो, आई एम गोइंग टू 6 7 8 9 हम लोग बाद में करेंगे, पहले देख लो फटाक करके क्वेश्चन. तीन ही फॉर्मूले याद रखने, एक ये देखिए, एक ये, दो ये. मैं मिटा रहा हूं, आई एम गोइंग टू आस्क स्ट्रेट अवे, तीन ही फॉर्मूले है. कौन एन, बी केयरफुल, कौन एन कुरेशी, यस नो बोल, कौन कौन एन कुरेशी, आर यू देयर और नो? निकलता हूँ. तो इतना लेट क्यों आती हो, ये फॉर्मूले पूछने वाला हूँ, ध्यान से देख लो. Gunan, what is the unit of moment of inertia? Gunan? Haan, sir. Yes, sir. What is the unit of moment of inertia? Unit of moment of inertia? चलो अभी एक काम करता हूँ, कोनेन तुम अपनी मर्जी से किसी भी स्टूडेंट का नाम लो, वो आंसर देगा इसका. तुम बोलो जिसको नाम दो, तुम रोशनी, रोशनी बोल, आंसर बोल रोशनी. बॉडी इज़ अ केजी मीटर स्क्वायर.
और या केजी मीटर स्क्वायर इज राइट आंसर, चलेगा। देखो ये पॉइंट तुम्हारा ध्यान ही नहीं है, आई एम टेलिंग यू, तुम्हारा ध्यान नहीं है जरा भी पढ़ाई की ओर। गिव फुल अटेंशन, आई रियली डू नॉट लाइक दिस। जीतू, व्हाट इज एमआई ऑफ अ सॉलिड सिलेंडर? जीतू, so mi of so mr square solid cylinder, and what about hollow cylinder? So hollow cylinder sir, mr square upon 2. You are giving exactly wrong answer, exactly wrong. Hollow ka mi mr square aur solid ka mi mr square by 2. Are kya abhi abhi karte ho, itni jaldi tumhare dimag se ud jati hai baat। रिंग और हॉलो सिलेंडर का सेम है, रिंग और हॉलो सिलेंडर का सेम है एम आर स्क्वायर, डिस्क या सॉलिड सिलेंडर का कम है एम आर स्क्वायर बाय 2। ये मैं गलत बोल रहा हूं क्या, कि मैंने कुछ और बताया था बोर्ड पे, कि यही बताया था? आसिफ, आसिफ डिड आई टेल द सेम थिंग और हाँ आसिफ क्या करता है यार जीतू, आई डोंट लाइक दिस। अब भी तुरंत बताने के बाद तुरंत पूछ रहा हूं और तुम लोग को याद नहीं रहता है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। नाउ वी अंडरस्टैंड स्टेट एंड प्रूव लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। State and prove law of conservation of angular momentum. Statement. Statement पे जाने के पहले भार्गव, what is the MI of a rod? MI of a rod ml square upon 12. Upon? 12. What about which axis? Perpendicular to the center. And perpendicular to length and passing through its center. Chalega. Statement. This statement says the total L yani angular momentum of a body remains constant provided no external torque acts on the body. Acts on the body. The total angular momentum of a body remains constant provided no external torque acts on the body. Provided no external torque acts on the body. मतलब L हमेशा constant रहेगा, यानी L equal to I omega हमेशा constant रहेगा। Only if external torque act नहीं करे, यानी external torque is zero, ये clear हो जाएगा, don't worry। Angular momentum will remain constant, condition क्या है, वो तभी constant रहेगा जब external torque उसके ऊपर act नहीं होगा। बस इसको लिखना है हमको properly। Afif इतना बोल। Sir, the angular moment of a system is conserved in the absence of torque. Very good. Bahut acha. I am removing Prisha Shetty finally. Acha, nahi sudhri. Okay, ab to nikalna hi padega.
देखो डोंट डू एनीथिंग एनी मस्ती यू हैव टू कीप योर वीडियोस ऑन कंपल्सरीली ओके सो ये हो गया इसका फॉर्मूला स्टेटमेंट स्टेटमेंट है टोटल अब इसको प्रूव करके दिखाना है दुनिया को हमको क्या प्रूव कर रहा है हमको ये प्रूव कर रहा है कि L इक्वल टू I ओमेगा इक्वल टू कॉन्स्टेंट इफ टॉर्क एक्टिंग ये हमें प्रूव करता है अच्छा मुझे एक बात बताओगे who will tell me derivative of d by dx of sin x क्या है derivative of sin x मैंने बताया था सिखाया था cos x that's right अच्छा what about derivative of constant derivative of what is always zero derivative of what is always zero one derivative of constant is always zero If derivative of something is zero, what does it mean? Anybody? If derivative of something is zero, then what does it mean? That something is what? Derivative is constant. That's right, Murtaza. Sir, Jitu. अरे पता है मेरे को. Sorry, sir. That something is constant. ये ध्यान. बस इसके ऊपर पूरी कहानी बैठी हुई है. अच्छा मुझे एक और बात बताओ टॉर्क का अभी अभी आफत वाला क्या फॉर्मूला डिराइव किया ओम मिस्त्री टॉर्क का क्या फॉर्मूला डिराइव किया I इनटू अल्फा और अल्फा एनीबडी रिमेंबर्स मैंने अल्फा का डेरिवेटिव वाला कुछ फॉर्मूला दिया था डी बाय डी समथिंग हु कैन टेल मी डी बाय व्हाट था भार्गेश आप याद कर सकते हैं हुसैन रोशनी कोई भी बोलो d omega by dt that's lovely answer bahut acha answer bahut pyara answer bas iske upar pura derivation khatam ho gaya we know that torque equal to I alpha that is equal to I into d omega by dt that is equal to d by dt of I omega main I को भी अंदर लेते बट टॉर्क इक्वल टू जीरो क्योंकि दिया है ना टॉर्क एक्ट नहीं करता तभी एक देयरफॉर डी बाय डीटी ऑफ आई ओमेगा इक्वल टू जीरो एंड देयरफॉर हु विल टेल मी व्हाट विल अराइव ये कौन क्या कौन बताए यहाँ पे सर आप ये लिखो क्या लिखूं डेरिवेटिव ऑफ आई ओमेगा इज कॉन्स्टेंट दैट मींस आई ओमेगा मस्ट बी व्हाट एनीवन constant that is right derivative if derivative of something is zero that something is constant is but derivative of I omega is zero that means I omega equal to constant proof ho gaya khalas and therefore we can always say like this I1 omega 1 equal to I2 omega 2 or we can say omega is inversely proportional to IE ek bar fir se aapke samne मेरे क्वेश्चन आते रहेंगे अभी मैं पूछने वाला हूँ काइनेमेटिकल इक्वेशंस ऑफ सर्कुलर मोशन फिर मैं वी मैक्स वी मिनिमम अलोंग बैंक रोड वो सब मेरे क्वेश्चन चलते रहेंगे यूनिट ऑफ ओमेगा यूनिट ऑफ अल्फा मेरे छोटे छोटे इजी क्वेश्चन भी चलेंगे ओमेगा टी और एन का फॉर्मूला लेट मी आस्क थोड़ा सा मैं ये काम करता रहता हूँ नहीं तो प्रॉब्लम आएगा तुम लोग को हुसैन दागीना यस सर मुझे ओमेगा पीरियड और फ्रीक्वेंसी का क्या फॉर्मूला था Then, yes sir. Omega period or frequency के बारे में बहुत important formula बोला था. अच्छा प्रिशा तुम बताओ. Equation. Equation yes. प्रिशा शेट्टी. Yes sir. बोल. Formula बोल. Omega capital T or N. फॉर्मूला बताओ जो कि मैंने डिराइव किया था ये ओमेगा पीरियड ऑफ फ्रीक्वेंसी का अभी खाली दो तीन लोग को पट करके आएगा उष्णा उष्णा
Yes, sir. 2 pi by t. Yes, or dusra n ka. That's right. अभी क्या मैं दो तीन स्टूडेंट ही आंसर देते हैं, पता नहीं क्या होने वाला है आगे. I do not like this particular fact of the class. So anyway, now statement. Total angular momentum of a body remains constant provided no external torque acts on the body. Proof. We know that torque equal to I alpha. Therefore, that is equal to I into d omega by dt. Rightly said by Roshni. Therefore, torque equal to d by dt of I omega. But torque is zero. On the body is zero. No external torque in a torque equal to zero. Because zero rakha to d by dt of I omega equal to zero. Variability of something is zero, that means that something is constant. And hence prove, therefore, L equal to I omega equal to constant if torque equal to zero. We know that, therefore I1 omega 1 equal to I2 omega 2, or omega is inversely proportional to IE. मतलब I अगर ज्यादा ओमेगा कम, I अगर कम तो ओमेगा ज्यादा. ओके, अब इसके ऊपर है ना, इसके ऊपर एक बार मार्ज मेरे पास है. मार्ज मेरे को आके बोलता है ये क्या बोला, वो भी मैं पूछूंगा कि मार्ज ने मेरे से क्या क्वेश्चन पूछा था. मार्ज ने आके बोला सर ये समझा, चलो I ओमेगा इक्वल कॉन्स्टेंट, और आपने ये भी बताया कि ओमेगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू I, मतलब I बढ़ता है तो ओमेगा घटता है, I घटता है तो ओमेगा बढ़ता है. सर आप प्रैक्टिकल एग्जांपल दो ना जहां पे हम लोग देख सकें, कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल दो जो दिन रात ऐसे करते होंगे कि देखो मोमेंटम इनर्शिया कम हो गया, एंगुलर वेलोसिटी बढ़ गई, ऐसे कुछ एग्जांपल दो ना सर प्लीज. ओके, आई वुड लाइक टू आस्क कौन है. यस सर, मेरे को आखिर क्या पूछा. He needs an example for omega is inversely proportional to I. That is right. I मतलब क्या उसपे? What is I in this? I क्या है? अस्का I? अस्का? That's the answer. I like it. Aska, this is the way to answer. Bahut acha answer hai. Conan, be careful. Tum ye nahi boli acha hai ki sir I ka matlab Marathi mein mummy hota hai. Okay. Now, there is a decent practical example. Example number one. Pe jaane ke pehle ek baat puchta hu main aapko. सपोज एक आदमी है, देयर इज अ पर्सन हु इज स्टैंडिंग, ऐसा खड़ा हुआ मेरे डायग्राम पे पहुंच जाए ना सब बिल्कुल लगा जाए, और उसी आदमी को नीचे बिठा दिया जाए और छोटे में से ये यू नो आलती पलती मार के बैठ गया. अगर इसका मास इधर 80 केजी तो इधर इसका मास कितना होगा बताओ, मास बढ़ जाएगा या घट जाएगा. 80 केजी क्या? 80 kg क्या बात करते सर आप, मास थोड़ी चेंज होता है, बड़ा बेटर है कड़ा है मास इससे. अब मुझे एक बात बताओ, सपोज दिस इज द एक्सिस ऑफ रोटेशन एंड दिस इज द एक्सिस ऑफ रोटेशन, मुझे एक बात बताओ क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया दोनों बाजू सेम रहेगा कि एक में ज्यादा एक में कम, किधर ज्यादा और किधर कम. हु कैन टेल मी मोमेंट ऑफ इनर्शिया कहां पे ज्यादा और कहां पे कम. लेफ्ट वाले में कम और राइट वाले में ज्यादा. उल्टा तुम्हारा राइट वाला, यानी ये राइट है और ये लेफ्ट है, किधर ज्यादा और किधर कम. राइट वाले में ज्यादा, राइट वाले में एकदम कम हो जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, क्योंकि मास इज डिस्ट्रीब्यूटेड वेरी नियर द एक्सिस ऑफ रोटेशन. यहाँ पे सारे मास एक्सिस ऑफ रोटेशन के पास में, और यहाँ पे मास दूर दूर है. यहाँ पे मास इज स्प्रेड, देखो इधर दूर दूर एक्सिस ऑफ रोटेशन, एक्सिस ऑफ रोटेशन से यहाँ पे मास सारे पास में है, यहाँ और यहाँ पे मास दूर दूर है. तो यहाँ पे सपोज एम आई की वैल्यू है, यहाँ पे सपोज एम आई की वैल्यू है 400,
तो यहाँ पे एम आई की वैल्यू घट के 50 हो सकती है, क्योंकि मास इज डिस्ट्रीब्यूटेड, यू नो, बॉडी को एकदम आसपास कर लेंगे तो मास एकदम मास उतनी रहेगी, लेकिन मोमेंट ऑफ इनर्शिया पास में आ जाएगा एक्सिस ऑफ रोटेशन के, तो एम आई विल डिक्रीज, एम आई विल डिक्रीज। तो ये कॉन्सेप्ट को यूज करते हैं कब मालूम है, डाइवर लोग व्हेन दे जंप टू परफॉर्म समरसॉल्ट। अब मैं बताता हूं आपको क्या सिचुएशन है। ये सपोज एक स्विमिंग पूल है, यहाँ पे पानी है, ये क्या है पानी, और ये यहाँ पे डाइवर है, हु इज टू जंप एंड परफॉर्म समरसॉल्ट। व्हाट ही डज, यू नो, आपने ऑब्जर्व किया होगा, जैसे ही वो जंप मारता है, he brings his arms and legs closer to each other, एकदम पास में बॉडी को सिकुड़ मुकुड़ कर लेता है पास में। ऐसा देखा है, कितने लोगों ने देखा है, जंप करते टाइम वो अपनी बॉडी को एकदम पास में ले आता है जंप करने के तुरंत बाद, when he is in air, देखा है कि नहीं आप लोगों ने? Yes, no? Yes, sir. हाँ, क्यों किया देखा है, पर क्यों किया मतलब यहाँ पे एम आई की वैल्यू ज्यादा, let us say 400, और यहाँ पे एम आई की वैल्यू हो जाती है कम 50. And you know, I1 omega 1 equal to I2 omega 2. I1 था 400, I2 था 50, तो omega 2, angular velocity becomes 8 times omega 1. Angular velocity जो अपनी body को पूरा fully stretch body को rotate कराना difficult है, लेकिन body को गुड़-बुड़ करके छोटा करने पे 8 गुना ज्यादा angular velocity हो जाती है, so that he can perform somersault. बोलो उसको गुड़-गुड़ ऐसे करने पड़ते हैं points लेने के लिए, समरसॉल्ट बोलते हैं उसको, तो वो करने में आसानी रहती है अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाए तो। तो दिस एग्जांपल क्लियरली इंडिकेट्स व्हेन अ डाइवर जंप्स फ्रॉम अ हाइट ही ब्रिंग्स हिज आर्म्स एंड लेग्स क्लोजर टू ईच अदर सो दैट हिज एमआई इंक्रीज और डिक्रीज। जब वो जंप करके बॉडी को पास में ले आता है तो बढ़ जाता है घट जाता है? फर्स्ट एग्जाम्पल ऑफ लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम। दूसरे एग्जाम्पल के लिए मेरे पास वक्त की बहुत कमी है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा। मैन ऑन अ रोटेटिंग टर्न टेबल, यू नो, एक मानुस है, एक टर्न टेबल है जो जिसके ऊपर की खड़े होकर वो रोटेट हो सकता है। ये केस में सपोज एंगुलर वेलोसिटी, इसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है तो किस तरह होगी? इसमें सपोज लेफ्ट और राइट, ज्यादा मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसमें होगा, लेफ्ट में या राइट में? राइट राइट में एम आई ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि मास इज डिस्ट्रीब्यूटेड नाउ दूर दूर, हमारे पास वर्क की कमी है और यहाँ पे एम आई कम होगा। तो जब ये मैन रोटेट करता है टर्न टेबल पे और सडनली जब अपने हाथ ऐसे करता है तो मुझे बताओ एंगुलर वेलोसिटी बढ़ जाएगी या थोड़ी घट जाएगी? ऐसे करने पे बढ़ जाएगी या घट जाएगी? इट विल बिकम फास्टर और स्लोअर रोटेशन। इमेजिन कर